मैंने कुछ दिन पहले ही रैम की प्राइस जो बढ़ती जा रही है उसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी, तो आज तुम्हें एक फनी चीज़ दिखाता हूँ। तो ये है हमारा PS5, ठीक है, देख लो सही से। हाँ, इसकी प्राइस देखो, 54,990 रुपये, ठीक है। और देखो यार, देखो क्रॉस एयर की 32 GB रैम की, ठीक है, 32 GB रैम DDR5, 54,999। तो मतलब ये मान लो उल्टा 9 रुपये कम मिल रहा है PS5।